दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक ऐसी कविता जो सिर्फ मृत्यु का डर नहीं बल्कि अधूरे सपनों का डर दिखाती है। कविता का नाम है व्हेन आई हैव फियर्स दैट आई मे सीज टू बी और इसे लिखा है रोमांटिक एज के महान कवि जॉन केट्स ने। यह कविता उस इंसान के दिल की आवाज़ है जिसे लगता है कि कहीं उसके सपने पूरे होने से पहले ही जीवन खत्म न हो जाए। जॉन केट्स एक रोमांटिक कवि थे। उनका जन्म 1795 में हुआ था और वह बहुत कम उम्र यानी 25 साल के एज में उनकी मृत्यु हो गई थी। उस उनकी ज़िंदगी में गरीबी थी और उन्हें ट्यूबरक्लोसिस थी अर्थात टीबी थी। उसका अधूरा प्रेम था। शायद इसी वजह से उनकी कविताओं में मृत्यु का डर और अधूरे सपनों की पीड़ा बार-बार दिखाई देती है। When I have fears that I may cease to be, before my pain has gladdened my teeming brain। अर्थात कवि कहते हैं, मुझे डर लगता है कि कहीं मेरी मृत्यु मेरे अंदर चल रहे विचारों को लिखने से पहले ही ना हो जाए। टीमिंग ब्रेन का अर्थ होता है विचारों से भरा हुआ मस्तिष्क। बिफोर हाई पिल्ड बुक्स इन कैरेक्टरी होल्ड लाइक रिच गार्नर्स द फुल रिपेंड ग्रेन। अर्थात वे कहते हैं कि मेरी किताबें ऊंचे ढेर की तरह जमा हो और उनमें से पके हुए विचार अनाज की तरह भर जाएं, इनसे पहले कहीं मेरी मृत्यु ना हो जाए। ग्रेन का अर्थ होता है, यहाँ ग्रेन को विचार के अर्थ में दिखाया गया और गार्नर्स का मतलब अनाज रखने का भंडार। When I behold upon the night's starred face, huge cloudy symbols of a high romance। अर्थात जब मैं रात के तारों भरे आसमान को देखता हूँ तो मुझे उसमें महान प्रेम कहानियों के संकेत दिखाई देते हैं। कवि कल्पना करते हैं कि प्रकृति खुद एक रोमांटिक कहानी है। And I think that I may never live to trace their shadows विथ द मैजिक हैंड ऑफ चांस। अर्थात कवि कहते हैं कि मुझे डर लगता है कि कहीं मैं जीवित न रहूं ताकि मैं इन कल्पनाओं को कविता में ढाल सकूं। यहाँ कवि अपने रचनात्मक भविष्य का डर कवि को काफ़ी डिस्टरबेंस कर रहा है। कवि कहते हैं कि उसे भविष्य की चिंता हो रही है कि वह भविष्य में अपनी कल्पनाओं को कविता में ढाल सकेंगे कि नहीं सकेंगे। एंड व्हेन आई फील फेयर क्रिएचर्स ऑफ एन आवर दैट आई शैल नेवर लुक अपॉन द मोर। अर्थात यहाँ कवि अपनी प्रेमिका की बात करते हैं। वे कहते हैं कि ओ सुंदर प्राणी, शायद मैं तुम्हें दोबारा देख पाऊँ या नहीं। यहाँ प्रेम भी अधूरा रह जाने का डर है कवि को। नेवर हैव रेलिश इन द फेयरी पावर ऑफ अनरिफ्लेक्टिंग लव। शायद मैं बिना सोचे समझे मासूम प्रेम का आनंद भी न ले पाऊँ। केट्स का प्रेम भी अधूरा है। देन ऑन द शोर ऑफ द वाइड वर्ल्ड आई स्टैंड अलोन एंड थिंक टी लव एंड फेम टू नथिंगनेस डू सिंक। कवि कहते हैं कि मैं इस विशाल दुनिया के किनारे अकेला खड़ा हूँ और सोचता हूँ जब तक कि प्रेम और प्रसिद्धि दोनों मेरे लिए शून्य न बन जाए। दोस्तों, यहाँ पोएट कहना चाहते हैं कि जब हम मृत्यु के बारे में गहराई से सोचते हैं तो प्रेम और प्रसिद्धि जैसी चीज़ें भी छोटी लगने लगती है। दोस्तों, व्हेन आई हैव फियर्स कविता में जॉन केट्स मृत्यु के डर को व्यक्त करते हैं। उन्हें चिंता है कि वे अपने साहित्यिक सपने को पूरा नहीं कर पाएंगे। उन्हें अधूरे प्रेम का भी भय है। अंत में वे समझते हैं कि प्रेम और प्रसिद्धि अंततः शून्य हो जाते हैं।